गोल्डी, गोल्डी, क्या कर रहे हो? क्या कर रहे हो? चिड़िया को पानी दे। क्यों डाल रहे हो पानी? क्योंकि गर्मियों में चिड़िया को प्यास लगती है इसलिए। डाल दो। चिड़िया कहाँ है? चिड़िया आ जाएगी। चिड़िया कहाँ है? चिड़िया यहाँ। ये क्या है? चिड़िया का घोंसला। वाह, चिड़िया का घोंसला। ठीक है। हेलो गोल्डी, हेलो। आज क्या सुनाओगे? 2 और 3 का टेबल। चलो सुनाओ। 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, 2 3 जा 6, 2 4 जा 8, 2 5 जा 10, 2 6 जा 12, 2 7 जा 14, 2 8 जा 16, 2 9 जा 18, 2 10 जा 20, 3 1 जा 3, 3 2 जा 6, 3 3 जा 9, 3 4 जा 12, 3 5 जा 15, 3 6 जा 18, 3 7 जा 21, 3 8 जा 24, 3 9 जा 27, 3 10 जा 30। वेरी गुड। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।